मैं आपको माँ पर एक कहानी नुमा कविता सुना था अगर अच्छी लगे तो इसे सब को फॉर्वर्ड करें और मुझे अपनी पत्क्रिया मेरे मेल आईडी सुनीलजोगीकवी8gmail.com पर जरूर भेजें संपूर मात्रशक्ती को सादर प्रणाम सहित आपका सुनील जोगी जब आप खुली तो अम्मा की गोदी का एक सहारा था उसका नन्हा सा आचल मुझको मूमंडल से प्यारा था उसके चेरे की जलक देख चेहरा फूलों सा खिलता था उसके आचल गी एक पूंद से मुझको जीवन मिलता था हाथों से बालों को नोचा पैरों से खूब प्रहार किया फिर भी उसमा ने पुछकारा हमको जी भर के प्यार किया मैं उसका राजा बेटा था वो आँख तकारा कहती थी मैं पनू पुढाबे में उसका बस एक सहारा कहती थी उंगली को पकड़ चलाया था पढ़ने वित्या लए भेजा था मेरी नादानी को भी दिज अंतर में सदा सहे जा था मेरे सारे प्रिशनों का वो फोरच जवाब बन जाती थी मेरी राहों के काटे चुनगों खुद गुलाब बन जाती थी मैं पढ़ा हुआ तो भॉल जिसे एक भोग प्यार का ने आया जिस दिल में मागी मूरत थी वो रामकली को दे आया शादी की पती से भाब बना अपने रिस्टों में छूल गया अब करवा चौत मनाता भूमा की ममता को भूल गया हम भूल गए उसकी ममता मेरे जीवन की थाती थी हम भूल गए अपना जीवन वो अमरित वाली चाती थी हम भूल गए वो खुद पूखी रह करके हमें खिलाती थी हमको सूखा बिस्तर दे कर खुद नीले में सोजाती थी हम भूल गए उसने ही होटों को भाषा सिखलाई थी मेरी नीदों के लिए रात भर उसने लोरी गाई थी हम भूल गए हर गलती पर उसने डाटा समझाया था बच्जाओ पुरी नजर से खालाटी का सदा लगाया था हम बड़े हुए दो ममता वाले सारे बंधन तोड़ाए बंगले में खुत्ते पाल लिए मापो गठा समझ पुड़ाए उसके सपनों का महल किराकर खंकर खंकर बीन लिए फुदगरजी में उसके सुवाग के आभू छंतक छीन लिए हम मा को घर के बटवारे की यमिलाशा तक ले आए उसको पावन मंदिर से गालीगी भाशा तक ले आए मा की ममता को देख मौत भी आगे से हट जाती है गर्मा अपमानित होती धरती की छाती भट जाती है घर को पूरा जीवन दे कर बेचारी मा क्या पाती है रूखा सूखा खा लेती है पानी पीकर सो जाती है जो मा जैसी देवी घर के मंदिर में नहीं रख सकते हैं वो लाखों खुन्य भले कर ले इनसान नहीं बन सकते हैं मा जिसको भी जल दे दे वो कौधा संतल बन जाता है मा के चरणों को छू कर पानी गंगा जल बन जाता है मा के आँ चलने युगों युगों से भगवानों को पाला है माँ के चरनों में जन्नत है गिर्जागर और शिवाला है मां तभिरा की साखी जैसी मा दुलसी की चौपाई है मीरा बाई की पदावली खुश्रों की अमर रुभाई है मां आगन की दुलसी जैसी पावण वर्गद की छाया है मा वेतर चाओं की गरी मा मा महा काव्य की काया है मा मान सरो अर्म मता का मा गो मुखी उचाई है मा परिवारों का संग्नम है मा रिस्तों की गहराई है मा हरी दूब है धर्ती की मा के सरवाली क्यारी है मा इहुप मा के वल्मा है मा हर घर की फुलवारी है सातों सुर नर्टन करते जब कोई मा लोरी गाती है मा किस रोटी को छूलेती है वो पसान बचाती है मा रस्ती है तो धर्दी का दर्रा दर्रा मुस्काता है देखो तो दूर छिपिज अंबर धर्दी को सीस जुकाता है माना मेरे घर की दिवारों में चंदासी सूरत है पर मेरे मन के मंदिर में बस देवल मा की मूरत है मा सरस्वती लच्मी दुरगा अनुसुया मरियम सीता है मा बावनता मेरा मुचरित मानस है भगवत कीता है अम्मा तेरी हर बात मुझे वर्दान से मढ कर लगती है ये मा तेरी सूरत मुझे भगवान से मढ कर लगती है सारे पीरत के पुन्य जहां मैं उन चरणों में लेटा हूँ जिनके कोई संतान नहीं मैं उन माओं का बेटा हूँ हर घर में मा की पूजा हो, ऐसा संखल बूठाता हो मैं दुनिया की हर मा के चरणों में ये सी सुचाता हो